Hello students, welcome to my channel Grip to Science. Today in this video we are going to learn the structure of a typical flower. Means we will learn about the different parts of a flower. So let's start the video. A flower is the most attractive part of a plant. You all see a variety of plants around you. Different plants aap apne aas paas dekhte hain. आप सभी ने पार्ट्स ऑफ प्लांट्स के बारे में भी पढ़ा है. मींस ए प्लांट के अंदर क्या क्या होता है. स्टेम होता है, लीव होता है, रूट होता है, फ्लावर होता है, बड होता है, फ्रूट होता है. बट द फ्लावर इज द मोस्ट ब्यूटीफुल एंड द मोस्ट अट्रैक्टिव पार्ट ऑफ द प्लांट. इट इज़ द रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ ए प्लांट एंड इट डेवलप्स फ्रॉम फ्लोरल बड. मीन्स द फ्लावर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेक्शुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स. In most flowering plants, male and female reproductive parts are present in the same flower. Means कुछ flowering plants के अंदर क्या होता है कि एक ही flower के अंदर male part भी होता है and female part भी होता है. Those flowers are known as bisexual flowers. Bi means two, यानी कि एक ही flower के अंदर दोनों sexes present है, male as well as female. For example, mustard and hibiscus. But in some other flower, either male or female organ is present. Means male flower अलग होता है, female flower अलग होता है. For example, papaya and watermelon. And these flowers are known as unisexual flowers. Uni means one, यानी कि एक flower के अंदर एक ही sex organ है, either male or female. A flower is born at the tip of stalk called pedicel. एक flower कहाँ पर होता है, start कहाँ से होता है, एक stalk की डंडी की tip से, और उस tip को हम कहते हैं pedicel, उस stalk को हम कहते हैं pedicel. The pedicel expand, ये pedicel आगे expand होता है किसमें, into a fleshy swollen upper part, and that fleshy swollen upper portion is known as thalamus or receptacle. And all the other floral parts are attached to that thalamus or receptacle. Floral जितने भी और parts हैं वो सारे के सारे कहाँ attached हैं? Receptacle पर attached हैं. In the flower, with the various structures are present in the form of whorls. Different structure present हैं और एक whorl की form में present है, एक circle की form में present होते हैं. These four whorls from outer to inner side are, first whorl is sepals, second one petals, then stamens, and last one is carpel. Now we will discuss them one by one. First two whorls, bahar ke jo two whorls hai, outer two whorls hai, means sepals and petals. See in this diagram, the green leaves, you can look at the picture, the green leaves, these are known as sepals, and above these green leaves the colored leaves. In some flowers, these colored leaves are pink. In some other, they are orange. किसी में purple है, किसी में red color की है, किसी में violet color की है, किसी में pink color की है. So these colored leaves and the green leaves means sepals and petals. They are the non-essential floral parts. They are also known as the accessory whorls. The inner two whorls. अब sepals और petals हो गए, उसके अंदर के जो two whorls हैं, the stamens and carpels, they are the essential part. ये क्या है? Essential part है, which are directly involved in the process of sexual reproduction. तो ये जो stamens है और जो carpels है, they are responsible for the sexual reproduction in plants. They are also known as the reproductive whorls of the flower. तो ये क्या हो जाएंगे? Flower का reproductive part है. Now, first we will discuss the sepals. You may also call it calyx. Sepals को हम calyx भी कह सकते हैं. So what is sepal? अभी बताया था मैंने आपको, the green leaves, small green leaves, these are known as sepals or calyx. Calyx is the outermost and lowermost wall of flower. Flower में सबसे नीचे वाला जो wall होता है, जो सबसे नीचे वाला part होता है, green color की जो small leaves होती हैं, leaf like structure होती हैं ये, they are known as sepals. जब बड कंडीशन में होती हैं, तो बड कंडीशन में जब फ्लावर होता है तो ये सेपल्स उस फ्लावर को कवर करके रखती हैं. आप सभी ने रोज की बड देखी होगी, तो उसमें
जो अंदर की कलर्ड पेटल्स होती हैं उनके ऊपर जो कवर करके रखती हैं ग्रीन कलर की स्मॉल लीव्स, दे आर नोन एज सेपल्स। सो व्हाट इज द फंक्शन ऑफ दीज सेपल्स? टू प्रोटेक्ट द फ्लावर इन बड कंडीशन। मैंने अभी बताया कि बड कंडीशन में सेपल्स जो है वो पेटल्स को कवर करके रखती हैं, तो उनका फंक्शन क्या है? प्रोटेक्शन। सेकेंड पार्ट ऑफ द फ्लावर इज पेटल्स और कोरोला। पेटल्स कॉन्स्टिट्यूट द सेकेंड वॉल आर कलेक्टिवली कॉल्ड कोरोला। सेपल्स के अंदर की साइड पर जो कलर्ड लीव्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की लीव्स हैं, ब्राइटली कलर्ड की जो लीव्स हैं, दे आर नोन एज पेटल्स। एंड दीज आर ऑफ डिफरेंट कलर्स इन डिफरेंट फ्लावर। किसी फ्लावर में ये ब्लू कलर की हैं, किसी में पर्पल कलर की हैं, किसी में रेड, येलो, ऑरेंज, डिफरेंट डिफरेंट कलर्स की होती हैं। व्हाई दे आर ब्राइटली कलर्स? ब्राइटली कलर्ड क्यों हैं? बिकॉज देयर फंक्शन इज टू अट्रैक्ट द इंसेक्ट्स फॉर पॉलिनेशन। क्योंकि इनका काम क्या है? इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करना। ये इतनी ब्यूटीफुल होती हैं, इतनी ब्राइटली कलर्ड होती हैं कि इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करती हैं फॉर द पर्पस ऑफ पॉलिनेशन। एंड व्हाट इज द पॉलिनेशन? दिस इज द मेन स्टेप इन द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन। आगे जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होती है उसमें सबसे पहला स्टेप ही क्या है? पॉलिनेशन। थर्ड पार्ट इन स्टेमेंस और एंड्रोशियम। दिस इज द मेन रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर। इनर टू एंड अबव द पेटल्स आर प्रेजेंट मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। अगर हम अब कलर्ड पेटल्स के अंदर देखो तो यहाँ पर क्या है, इसके अंदर आपको क्या दिखेंगे? मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स दिखेंगे। एंड दीज आर नोन एज स्टैमन एंड इट इज ऑल्सो नोन एज एंड्रोशियम। सो वट इज स्टैमन? दिस इज द मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर। एंड दीज स्टेमन्स आर ऑफ टू पार्ट्स। फर्स्ट वन इज फिलामेंट एंड सेकेंड वन इज एंथर। सो स्टेमन किसका बना हुआ है? दो पार्ट्स हैं इसके, एंथर एंड फिलामेंट। ईच स्टेमन कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स। फिलामेंट, इट इज द लॉन्ग स्टॉक विच सपोर्ट ए फर्टाइल हेड कॉल्ड एंथर। लुक एट द पिक्चर। आप पेटल्स के अंदर देखो, ऊपर टिप पर क्या है? येलो कलर के आपको एंथर दिखेंगे और उसके नीचे क्या है? एक ग्रीन कलर की पतली सी स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है। दैट स्ट्रक्चर इज नोन एज फिलामेंट। सो फिलामेंट क्या है? एक स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर एंथर जो है वो दैट इज सिचुएटेड। सेकेंड पार्ट इज एंथर। एंथर इज बाई लॉब, मीन्स देयर आर टू लॉब्स। टू लॉब्स में डिवाइडेड है ये। बाय मीन्स टू। टू लॉब्स में डिवाइडेड है। द एंथर बियर्स फोर पोलन सैक। उनके अंदर फोर पोलन सैक होते हैं और उन पोलन सैक्स के अंदर दे आर फिल्ड विद पोलन ग्रेन्स। एंड दीज पोलन ग्रेन्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सो वट इज द फंक्शन? फंक्शन इज टू प्रोड्यूस मेल गैमिट। ये पोलन ग्रेन्स क्या है? दीज आर द मेल गैमिट्स, ठीक है। एंड विच इज दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। नाउ लास्ट पार्ट इज कार्पल और पिस्टिल। दिस इज ऑल्सो नोन एज गाइनोशियम। दिस इज द फीमेल पार्ट ऑफ द फ्लावर। इट इज द फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट ऑफ द फ्लावर फॉर्म्ड ऑफ कार्पल्स। कार्पल्स लाई इन द सेंटर ऑफ द फ्लावर। इन दिस पिक्चर यू कैन सी इन द सेंटर दिस इज द कार्पल। यू मे कॉल इट पिस्टिल एज वेल एज गाइनोशियम। अब कार्पल में देखो, इट इज कंपोज ऑफ थ्री पार्ट्स। द अपर पार्ट नोन एज स्टिग्मा। द सेंटर पार्ट और मिडल पार्ट, दिस इज नोन एज स्टाइल। एक स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर, दिस इज स्टाइल। एंड द लोअर स्वॉलन पार्ट, दिस इज नोन एज ओवरी। ए कार्पल इज मेड अप ऑफ थ्री पार्ट्स। फर्स्ट वन स्टिग्मा, इट इज द अपर टर्मिनल पार्ट ऑफ द कार्पल। अभी बताया मैंने आपको, इट इज द अपर टर्मिनल पार्ट, सबसे ऊपर वाला पार्ट है, दैट इज स्टिग्मा। इट रिसीव्स द पोलन ग्रेन्स ड्यूरिंग पॉलिनेशन। जब पॉलिनेशन होती है, व्हाट इज पॉलिनेशन? ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन्स फ्रॉम मेल पार्ट टू फीमेल पार्ट। तो फीमेल पार्ट के किस पार्ट पर आता है वो? दैट लाइज ऑन द स्टिग्मा। सेकेंड, द मिडल स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर, दिस इज नोन एज स्टाइल। और ये स्टाइल क्या करती है? स्टिग्मा को ओवरी से कनेक्ट करती है। एंड द थर्ड लोअर पार्ट, द बेसल स्वॉलन पार्ट ऑफ कार्पल इज ओवरी। ओवरी बियर्स सेवरल ओव्यूल्स। ए फीमेल गैमिट कॉल्ड ओवम और एग इज प्रोड्यूस्ड इन ईच ओव्यूल। और ये जो एग प्रोड्यूस होता है ओवरी के अंदर, ये जो ओवा प्रोड्यूस होता है ओवरी के अंदर, दिस इज द फीमेल गैमिट। एंड हियर द फर्टिलाइजेशन अकर। And in this way, the sexual reproduction takes place. So, what is the function of this part? To produce female gamete. So, students, this was all about the parts of a typical flower. Thank you, students.
If you have any doubt, then you can ask in the comment section below. If you like this video, then please like and share it and subscribe to the channel for more such videos.